हाँ जी, स्वागत है तुहाडा अपने चैनल ट्रैक्टर मार्केट विच। अज आपां लेके आए हैं सोनालिका 750 DI। वीडियो शुरू होने तो पहले चैनल में कर लो सब्सक्राइब तो वीडियो में कर दो लाइक। गल करिए ट्रैक्टर की, बहुत ही वधिया कंडीशन में लेके आए हैं जी। शोरूम कंडीशन है, सारा ट्रैक्टर ओरिजिनल है जी, किसी पेंट खराब नहीं होया वा, बहुत ही वधिया कंडीशन है। 50 टायर खड़े ने जी। 2014 मॉडल है जी। ये PV03 एरिया ट्रैक्टर का जी। इंजन गेयर का पूरा ओके है जी, चला के वाह के हम तसल्ली करके लेके जा सकते हो जी। ट्रैक्टर पहले नाम है जी। शो की कंडीशन तुम देख सकते हो जी। ये डिमांड रखी गई है 4,25,000 रुपया, बाकी मौके थोड़ा बहुत लैस हो जाऊगा जी। मालिक का नंबर तुम स्क्रीन पर शो हो रहा है। वीडियो देखने लिए धन्यवाद।